जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास है आइकॉन के ब्लूटूथ ईयरफोन वर्जन 5.0 है। 1 की ऑपरेशन, आंसर, म्यूज़िक और बैटरी, वायरलेस कनेक्शन। स्पेसिफिकेशन इसकी दी हुई है। मॉडल ब्लूटूथ V5.0 है। इनपुट DC 5 वोल्ट है। बैटरी कैपेसिटी 40 mAh। वर्किंग फ्रिक्वेंसी, वर्किंग टेम्परेचर, सिग्नल डिस्टेंस इसका जो है वो 10 मीटर है। टॉकिंग टाइम जो है 3 आवर्स है। म्यूज़िक टाइम 3 आवर्स है। चार्ज टाइम 1 आवर है। स्टैंड बाय टाइम 26 आवर्स है। ये है जनाब आइकॉन के ब्लूटूथ ईयरफोन। चलिए इसको खोल के देखते हैं हमें इसमें से क्या मिलता है और इनकी क्वालिटी कैसी है और रिस्पॉन्स कैसे है। आइकॉन का चार्जिंग डॉक खूबसूरत फिनिशिंग के साथ है। चार्जिंग केबल, चार्जिंग इसकी जो पोर्ट है मेड इन चाइना, बैच नंबर दिया हुआ है और ये इसका ऑन करने का बटन है। इसके साथ साथ हमें एक चार्जिंग केबल मिलती है और इसका यूज़र मैनुअल है। पेयर कनेक्शन, इसकी स्पेसिफिकेशन दी गई है और इसका सारा मैनुअल है। ये लैंग्वेजेस में ये सारा अरबिक में है और इसमें देख लेते हैं हमें क्या कुछ है। जी जनाब, तो इसको ओपन करते हैं। फिनिशिंग की अगर बात की जाए तो इसकी फिनिशिंग बहुत प्यारी है। फाइन इसकी फिनिशिंग है। हाई क्वालिटी का प्लास्टिक इसमें यूज़ किया गया है। अगर हम इसके ईयरफोन्स को निकालें इनकी इसकी प्राइस के लिहाज से इसकी फिनिशिंग जो है वो एक्सेप्टेबल है, नॉट बैड। थोड़ा सा फ़र्क है फिनिशिंग में। अगर आप देखें इतनी ज़्यादा परफेक्ट फिनिशिंग नहीं है इसकी। अगर आपने कनेक्शन करना है, इसको कनेक्ट करना है तो हमने इसको ब्लूटूथ ऑन करते हैं। ये अब सर्च कर रहा है। ये देखिए इसकी दोनों
हमारे आईफोन जो है सॉरी एयरफोन जो है कनेक्ट हो गया है। अब हम इस पे सुनते हैं कोई म्यूज़िक और इसकी वॉल्यूम को चेक करते हैं, वॉल्यूम कैसा है, इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। साउंड क्वालिटी इसकी बेहतरीन है, नो डाउट। बेस सॉन्ग मैंने लगाया हुआ है, बेस भी अच्छी है और अगर आपको सुनाई दे रहा हो तो बेस इसकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है। इस वक्त ये दोनों कनेक्टेड हैं इसके साथ। आप एट ए टाइम दोनों यूज़ कर सकते हैं। एक यूज़ करना चाहें तो एक भी यूज़ कर सकते हैं और एक की अगर बैटरी ख़त्म हो जाए तो आप दूसरे को यूज़ कर सकते हैं। 3 घंटे जो है इसका टॉक टाइम है, म्यूज़िक टाइम है 3 घंटे और स्टैंड बाई टाइम 26 आवर्स है। प्राइस के लिहाज से प्राइस मैं आपको बताता चलूँ, इस वक्त ये सऊदी अरबिया में लुलू पे जो है डिस्काउंट ऑफर में लगे हुए हैं 59 रियाल के। प्राइस के लिहाज से जो है अगर देखा जाए तो ये बहुत मुनासिब हैं। उम्मीद करते हैं कि ये आपको वीडियो पसंद आई हो। मज़ीद वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।